हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको मेटल में से बने हुए बेडरूम फर्नीचर के बारे में बताने जा रहा हूँ। यह पूरा फर्नीचर आपके घर की जो साइज़ है उसके अनुसार पूरा बनाया जाता है। इस वार्डरोब में हमने पहले एक गद्दे रखने के लिए पूरा वार्डरोब बनाया हुआ है। इसके अंदर हमने सिर्फ एक ही पार्टीशन दिया हुआ है। इसके अलावा हमने इसके बाजू में ड्रेसिंग टेबल बनाया हुआ है पूरा। इसके अंदर भी आप देख सकते हो हमने शेल्फ्स दिए हुए हैं। इसके अलावा पूरा बैंगल बॉक्स और नीचे 2 ड्रॉवर भी दिए हुए हैं। इसके बाजू में हमने पूरा जैसे कपबोर्ड में ड्रॉवर, लॉकर, हैंगर, जो सारी चीज़ें आती है वो सारी चीज़ें हमने वार्डरोब में रखी हुई है। सेम विद दूसरे रूम में भी हमने पूरा वार्डरोब बनाया हुआ है। इस वार्डरोब में हमने डोर के ऊपर डायरेक्ट ही मिरर दिया हुआ है। इसके अलावा हमने किचन फर्नीचर भी पूरा बनाया हुआ है, जिसमें सारे बास्केट्स और उसके अलावा डोर्स भी आ जाएंगे। इसके अलावा हमने किचन में भी पूरा क्रॉकरी कैबिनेट बनाया हुआ है। दोनों साइड हमने पूरा शीट मेटल में कवर किया हुआ है ये कैबिनेट।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आने वाले वीडियोस को देखने के लिए हमारी चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।